हेलो, टुडे वी आर गोइंग टू स्पीक अबाउट वन ऑफ द मोस्ट वांटेड थिंग इन द लाइफ। व्हेनेवर वी टॉक टू एनीबॉडी एंड वी से व्हाट इज द एंड गोल ऑफ योर लाइफ, पीपल यूजुअली से मनी, पीपल यूजुअली से फेम, पीपल यूजुअली से रिलेशनशिप्स, बट इजंट इट एवरीबॉडीज गोल ऑफ लाइफ? लाइक मनी इज एवरीबॉडीज गोल ऑफ लाइफ, और प्रॉब्ली seeking happiness through the seeking relationship is again everybody's. So which is a thing which is everybody's goal cannot be the goal. So at the end, if one says that, okay, why you want money, why you want relationships, yeah, why you want anything in your life, the end result, the answer is happiness. So the goal of life for each one of us, whether we earn more, whether we earn less, whether we are from any background, any walk of life, is happiness. And we often confuse happiness with pleasure, happiness with momentary happiness, and we are really in conflict with this particular thought. I have met with many friends, and I have always talked to them, what pleases you? What is the real source of happiness to you? And most often, they are intrigued by this. And at times they will also say, what is real reasons why are you asking me this? Because at the end, one has to understand that every man in this particular world wants to be happy. But in order to be so, first he should really understand what happiness is. And most often, as I told you, that we really confuse happiness with attachments. Let's say, we'd say to have a family is happiness. To have kids is happiness. To build a career is happiness. To seek adventure through holidays is happiness. A few people would say to help others is happiness. A few others who are more abstract would say to find inner peace is happiness. But all these things are not in a true sense happiness. They are in true sense finding an elusive world which is really called as happiness. So most often I've told you that happiness is designated something very intricate, something very ambiguous, one of those ideas which humanity has intentionally left vague, so that each individual might interpret in his own ways. So from any point of view, to really gauge what is happiness, to really understand what is happiness, would take a great amount of thought. And we are here today for really understanding each other's perspective of happiness from the practical point of view. And lately, as we'll go along, we'll see the Vedantic point of view. We'll see different other point of views of what really happiness is. Initially, let us settle with one of the thoughts that happiness would mean a deep sense of flourishing that arises from an exceptionally healthy mind, a mind which is aware of its true existence, would really be able to understand happiness. If we really think that happiness is just in having things and just utilizing things or just consuming things, we fail to really understand the basic law of economics. And one of the basic law of economics, which is called as the law of marginal diminishing utility, says that if we are using the same thing time and again, the happiness that we derive or the satisfaction that we derive from that particular product decreases, the value decreases. That is, if we really understand that it from a perspective that when we were a child, we used to have chocolate. But the happiness that we used to get from consuming the first chocolate would never come when we consume the second chocolate. This is the problem with the material world. This is something that we know from economics also, as I told you, which is very famously called as the law of diminishing marginal utility, which says that as a person consumes an item or a product, the satisfaction or utility that they derive from the product wanes as they consume more and more of that particular product. It implies that more we go towards the utilitarian way, more we go towards the consumerism way, we are bound to feel dissatisfied. And
probably this is not the real aim of ours. So all these talks which we are going to have, all these conversations we are going to have in this particular sessions and subsequent sessions would be really to understand what is happiness. Why should we really think that the happiness is the purpose of our life? Why one must practice the things which really produce the happiness? What we must do in order to really feel happy, really feel the sukh, that as we say it in Sanskrit and Hindi, and the things like where to find and where to seek the real happiness. Should we really find all this happiness in the world outside, or should we really go inwards and really see the true happiness? When we say in the sense of Vedanta, we say that our own swarup or our own form is we are actually nothing but Sachidananda swarup. So what is Sachidananda? What is Ananda? All these things we are going to see, and we are going to really talk about, and we are going to really make these conversations as light as possible. And all these things will go in two player, in the two way of, in two sense of flow. And with all these things and with all these introduction, I hereby welcome my fellow friend, Mohit Chaudhary sir, to really express his views on happiness. And as we go along, I'll talk on happiness, he will talk on happiness, and a few other friends will talk on happiness. And what are the real understanding of happiness in the present context, in the sense of practicality as we live our life, and what is really true happiness, and what should we really do, and why we should make the search of happiness and search of true happiness the true purpose of our life, would be the aim of all these lectures or all these talks or all these conversations, you can say. So I pass the baton to my friend Mohit Chaudhary. Thank you. Hello everyone. This is an introductory lecture on the topic of happiness. So the fundamental question here is, do humans really seek happiness or they pretend to? So हमारे यहाँ पे हमारे जो दर्शन शास्त्र है उसके अंदर जो हम जिनको जानवर कहते हैं उनमें एक प्रकृति होती है। प्रकृति मतलब उनको जितनी आवश्यकता होती है उतनी ही चीज़ को वो ग्रहण करते हैं, बाकी को छोड़ देते हैं। जैसे कुछ जानवर है, अगर कोई वो खाना खा रहे हैं तो खाना खा रहे, तो अगर दो तीन जानवर और आगे उसके पास में, तो अगर वो एक्सेसिव है ना, तो वो भी खाएंगे तो उनको कोई दिक्कत नहीं होगी, वो उनको मार के भगाएंगे नहीं। पर जब हम इंसान हैं, हमको हम अगर प्रकृति के साथ सामंजस्य में रहते हैं तो हमें तो कोई बात नहीं, पर अगर हम उस सामंजस्य को तोड़ते हैं तो बहुत दिक्कत हो जाती है। क्यों? क्योंकि हमारी जो तृष्णा होती है, जो इच्छा होती है, डिजायर्स होती है, वो कभी पूरी नहीं होती। तो हमें जो हमारी प्रकृति है, अगर उनसे हम विमुख विमुख हो जाते हैं तो हम हमारे अंदर विकृति आ जाती है। तो उस विकृति को सही करने के लिए हमें संस्कृति की जरूरत है, हमें शास्त्रों की जरूरत है। ठीक है, तो यहाँ पे एक फंडामेंटल क्वेश्चन हमारा ये है कि क्या जो मनुष्य बोलते हैं कि हम हैप्पीनेस को ढूंढ रहे हैं, हम उसको सीक आउट कर रहे हैं, क्या वो सही में ढूंढ रहे हैं, क्या उनको सही में वो चाहिए? तो इसका एक प्राइमरी फंडामेंटल आंसर ये है कि वो सही में हैप्पीनेस को नहीं ढूंढ रहे, वो सुख को नहीं ढूंढ रहे। तो एक जनरल डेफिनेशन है हमारे पास में कि सुख है क्या। सुख एक जनरल सेंस में बोले तो दुख का अभाव सुख है ना। जहाँ पे पेन नहीं होगा, जस्ट सोरो नहीं होगा, वहां पर हैप्पीनेस होगी, सुख होगा। तो इसके अनुसार यदि अगर दुख का अस्तित्व नहीं है तो सुख का भी अस्तित्व नहीं होगा, है ना। तो ये जो सुख और दुख हैं वो एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। एक की अनुपस्थिति में दूसरा भी नहीं होगा और दूसरे की उपस्थिति में दूसरा वैसे ही अस्तित्व में आ जाएगा। तो जनरली लोग जो होते हैं वो जो फेवरेबल चीजें हो रही होती है लाइफ में, जो उनके अकॉर्डिंग हो रहा होता है सब कुछ, तो फेवरेबल चीज़ों को बोलते हैं कि ये हैप्पीनेस है, ये अच्छा है। और जब भी कोई मिसफॉर्च्यून हो जाता है, जब भी कोई अनएक्सपेक्टेड चीज़ हो जाती है बुरी, तो उसको वो दुख बोलते हैं। तो जो एवरेज ह्यूमन बीइंग है वो सब कुछ जो भी करता है उसके लाइफ में वो खुशी के लिए करता है, हैप्पीनेस के लिए करता है। वो जो उसको
अच्छी फीलिंग मिलती है हैप्पीनेस की, उसके लिए सारे काम करता है वो। बिकॉज ये एक व्यक्ति का मूल स्वभाव है कि उसको अच्छा फील करना है हमेशा, क्योंकि हम फंडामेंटली है कौन, हम सच्चिदानंद है, तो हमारा जो वास्तविक स्वभाव है उसके प्रति हमारा आकर्षण तो हो गई, तो हमें हर समय एक अच्छा फील करने की हमारे अंदर एक डिजायर होती है, पर वो डिजायर हम गलत तरीके से पूरी करते हैं जो वास्तव में है नहीं वहां पे। तो कोई पूछेगा कि अच्छा फील करना ये तो मूलभूत आवश्यकता है किसी भी व्यक्ति की, तो अच्छा फील करने में बुरी बुरी बात क्या है, हैप्पीनेस को चेस करने में बुरी बात क्या है? तो फिर यहाँ पर ये बात आती है कि हर चीज़ का कोई ना कोई कॉन्सिक्वेंसेस होता है, हर चीज़ का कोई ना कोई परिणाम होता है। तो अगर आप हैप्पीनेस चाहते हो, अगर आप सुख चाहते हो, तो आपको उसको चेस करना पड़ेगा, है ना? तो फिर क्वेश्चन आता है कि सुख को चेस करने के साथ में बुराई क्या है, चेस कर सकते हैं उसको? तो चेस उस चीज़ का किया जाता है फिजिकल वर्ल्ड में जो चीज़ अटेनेबल हो, है ना, जिसको हम होल्ड कर सके, जिसकी एक डेफिनेट पोजिशन हो कि यहाँ पे है वो। पर जो हैप्पीनेस है वो फाइंडेबल नहीं है, आप उसको किसी पॉइंट पे ढूंढ नहीं सकते हो, और अगर आपने ढूंढ भी लिया उसको तो आप उसको ऑन नहीं कर सकते हो, आप ये नहीं बोल सकते हो कि अब ये मेरी हो गई है पूरी तरह से, है ना? तो हम जिस चीज का स्वामित्व ही नहीं रख सकते हैं, जिसकी कोई जिसका कोई एंड पॉइंट ही नहीं है, जो खाली एक इल्यूजरी है, मतलब जो चेस है हैप्पीनेस का, वो जैसे डेजर्ट के अंदर जैसा, जैसे हम इल्यूजरी वाटर रिजर्वर को देखते हैं, जो जब वहां पे जब हम पहुंचते हैं तो वो वहां पे नहीं होता, उसकी पोजीशन और दूर शिफ्ट हो जाती है, तो वैसे ही हैप्पीनेस है। तो यहाँ पर मूल बात ये सीखने मिलती है कि जो अच्छा फील करने की हमारी लालसा है, इच्छा है, वही हमारे इम्प्रिजनमेंट है। तो वास्तविक रूप में सुख वही है जब हम अंदर से सुख पाने की इच्छा को नकार देते हैं, क्योंकि हमारा जो वास्तविक स्वभाव है वही सच्चित आनंद का है। तो हमको खुशी को चेस करने की जरूरत नहीं है, हम जहाँ पर हैं अभी, है ना, अगर जो हम जो कार्य हमें करने की आवश्यकता है, अगर उस कार्य को हम बिना किसी लालच के, बिना किसी स्वार्थ के कर रहे हैं, तो वहीं पर सुख है। तो इस तरह से हमने सीखा कि किस तरह से ये जो चेस है हैप्पीनेस को फाइंड करने की, वो एंडलेस है, और इसके पीछे भागने का कोई भी अर्थ नहीं है, क्योंकि ये कभी खत्म नहीं होने वाली। ठीक है, जैसा कि मोहित ने कहा कि आज का जो सत्र था, आज का जो सेशन था, हमने इंट्रोडक्शन रखा, और जैसा कि मोहित ने कहा, और वो एक अपने आप में बहुत ही गहरी बात है कि जब तक आप सुख के पीछे भागोगे तो आपको सुखी नहीं दुख भी मिलेगा, क्योंकि ये एक सिक्के के दो ही पहलू हैं। और जैसा कि हमने भगवद्गीता के सत्रों में भी देखा था, एक भगवान कृष्ण दूसरे अध्याय में श्लोक कहते हैं, भगवान अर्जुन को कहते हैं, वो श्लोक ऐसा है कि जैसे मात्रा मात्रा स्पर्शास्तु कौन्तेय शीतोष्ण सुख दुखदा आगमोपायनो नित्या शांति तितिक्षु भारत। मतलब जैसे कि मोहित ने कहा कि जैसे कि मानव शरीर में पांच प्रकार की, जैसे देखने की, सुनने की, स्वाद की, स्पर्श की और श्रवण करने की इंद्रियां होती हैं, और इनके विषयों के साथ जब हम बोध करने लगते हैं तभी हमें सुख और दुख की अनुभूति होती है। और सही मायने में देखा जाए ना तो सुख स्थायी है ना ही दुख स्थायी है, दोनों में से कोई भी अनुभूति चिर स्थायी नहीं होती। और भगवान ये हमें बताते हैं कि जैसे कि ऋतुएं बदलती रहती हैं वैसे ये भी परिवर्तनशील है। जैसे कि जब हम गर्मी में होते हैं तो हमें शीतल जल अच्छा लगता है, और वही शीतल जल हमें शीतकाल में नहीं अच्छा लगता, तब हमें गर्म जल चाहिए नहाने के लिए, पीने के लिए, तो हमें वो वही शीतल जल जो हमें तब सुख दे रहा था गर्मी में, वही हमें दुख देने लगता है। तो इसीलिए जब तक हम अपने अटैचमेंट्स इन सुख और दुख तक सीमित रखेंगे, सुख तक सीमित रखेंगे, तो दुख भी हमें मिलेगा ही मिलेगा, क्योंकि ये एक सिक्के के दो पहलू हैं जैसा कि मोहित ने कहा। और इन सारी जब तक हम इन सारी चीजों को हावी होने देते हैं तब हम
तब तक हम इन द्वैत के बीच में झूलते रहते हैं। इनको हम द्वैत बोलते हैं, मतलब सुख और दुख, एक तरीके की द्वैत भावना है जो हमेशा एग्जिस्ट करेगी। अक्सर हम अपने सुख में हमारा दुख भी मांग रहे होते हैं, हमें पता नहीं चलता, लेकिन ये सत्य है। जब हमें मीठा खाने की लालसा है, उस सुख के अंदर हम अपनी डायबिटीज मांग रहे हैं, हम दुख मांग रहे हैं, लेकिन हमें उस समय नहीं लगता। उस समय हमें वो क्षणिक जो सुख मिल रहा है, जिसको हम सुख बोल रहे हैं, वास्तविक में वो सुख है भी नहीं। जिसको हम आगे वाले आने वाले सत्रों में समझेंगे, आने वाले सेशंस में डिस्कस करेंगे कि क्या वो शब्द सही है, मतलब तो क्या हम हैप्पीनेस, जिसको हम हैप्पीनेस कह रहे हैं, क्या वो प्लेजर है? जो भी हम एक्टिविटी कर रहे हैं, दे आर ऑल प्लेजर सीकिंग एक्टिविटी, दे आर नॉट हैप्पीनेस। तो ट्रू सेंस में हैप्पीनेस क्या है, और ट्रू सेंस में हैप्पीनेस में जुड़ने में क्या ऐसे इंग्रेडिएंट्स हैं जो जरूरी है, क्या ऐसी चीजें हैं जो जरूरी है, क्या अपना वास्तविक स्वरूप जानना जरूरी है, क्या इतना ही इंट्रिकेट मैकेनिज्म है कि बार बार, जैसे रिवाइज ने बोला कि हमारा जो वास्तविक स्वरूप है सच्चिदानंद है, और जो हम अपनी प्रकृति के विमुख हो जाके काम करते हैं, जो कि हमारी प्रकृति है, आनंद स्वरूप हमारी प्रकृति है, जब हम उसके विमुख जाके काम करते हैं तो हमें दुख मिलने लगता है। तो क्या इतना इंट्रिकेट साइंस है इसको समझना, और किस तरीके से इसकी तरफ बढ़ेंगे, किस तरीके से अध्यात्म से अपने आप को जोड़ते हुए हम वास्तविक सुख को जानेंगे, ये सब आज के दिन से हम लोग ने प्रारंभ किया है। धीरे धीरे जब भी और अगर किसी हमें को ज्यादा समझ में नहीं आते हैं ये हैप्पीनेस का जो कॉन्सेप्ट है, तो उसके लिए भगवान बहुत सुंदर मार्ग बताते हैं। गीता जी में भगवान के वचन है जो सरेंडर का मार्ग, जो बिल्कुल जिसने कुछ भी अध्ययन नहीं किया हो, वेदांत भी नहीं पढ़ा हो, कुछ भी नहीं पढ़ा हो, वो भी इस मार्ग को फॉलो कर सकता है। तो हम उस श्लोक के साथ में इस सेशन को एंड करें तो ठीक होगा। बिल्कुल बिल्कुल श्लोक भगवान का इस प्रकार है। भगवान कहते हैं, मन मना भव मद भक्तो मद्या जी माम नमस्कुरु मामे वेश्यसी युक्त एवं आत्मानं मत परायण। इस श्लोक का अर्थ है, भगवान कह रहे हैं, बी वन हु हैज अ माइंड टुवर्ड्स मी, बिकम माई डिवोटी, बी वन हु वर्शिप्स मी, पे ओबेसेंस टू मी, इन दिस वे बाय अपॉइंटिंग द सोल इन मी एंड बिकमिंग डिवोटेड टू मी, यू विल अटेन मी ओनली। तो जो हम सच्चिदानंद स्वरूप की बात कर रहे हैं, अगर हम ये सरेंडर का मार्ग अपनाते हैं, हम हमारा हर कर्म, हमारी हर जो डिजायर है, वो सब भगवान को ही समर्पित करते हैं, तो हम वो जो सुख की हम बात कर रहे हैं उसके अधिक निकट होंगे, बजाय पारी वर्कम जो फिलोसॉफी हम पढ़ते हैं उसके बाद भी जो हमको सत्य प्राप्त नहीं होता है, वो समर्पण से प्राप्त हो सकता है। तो इस थॉट के साथ हम आज का सत्र खत्म करते हैं, सत्र का समापन करते हैं, और अगले सत्रों में हम धीरे धीरे, और अगले सेशंस में हम इसी तरीके से इंग्लिश हिंदी दोनों के अंदर जैसे भी हमें अनुकूलता लगेगी, हम इसी थॉट पे हम और भी ज़्यादा चर्चा करेंगे, और भी सारे इन्हीं सारे विचारों पर हम लोग और भी ज़्यादा गहनता से सोचने का प्रयास करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।